हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं शालिनी और आप सभी का बहुत ही स्वागत है मेरे चैनल हेल्दी एंड ब्यूटी सॉल्यूशंस घर के नुस्खे में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सर्दी ज़ुकाम से राहत के बारे में। दोस्तों, हर घर में हमें ये प्रॉब्लम ज़रूर दिख जाती है, सर्दी जुकाम और कफ बन जाना, जिसके वजह से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स सहनी पड़ती है और हमें डॉक्टरों के पास भागना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, डॉक्टरों के पास भागने से पहले आज मेरा ये नुस्खा ज़रूर आजमा कर देखिए और आपको राहत मिलता है कि नहीं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, आपको इसके लिए आसान सी चीज़ें चाहिए। आपको सिर्फ चाहिए शहद, दालचीनी, मैंने यहाँ पे दालचीनी को पीस लिया है, और नींबू। दालचीनी हम गरम मसाला में भी इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, आपको करना क्या है, एक चम्मच में नींबू पानी लेना है। मैं जितना यूज़ कर रही हूँ आपको उतना ही यूज़ करना है। मैंने नींबू की 5 से 6 बूंदें ली हैं। फिर आपको इसमें ऐड करना है हनी। ये सब मैं 1 चम्मच में ही यूज़ कर रही हूँ, आप देख रहे हो। और हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दालचीनी पाउडर। अब आपको करना क्या है, आपको इसे रोज़ सुबह और रात को लेकर सो जाना है। सुबह उठते उठते आपको इसे लेना है और इसके आधे घंटे तक आपको पानी बिल्कुल नहीं पीना है। और रात को भी सोते वक्त आपको ये वाला नुस्खा जो है वो पीकर एक सिरप के जैसे, आप दवाई के जैसे इसे पी जाइए और इसके बाद पानी मत पीजिएगा। दोस्तों, ये इस्तेमाल करने से कुछ ही दिन में आपको सर्दी से, ज़ुकाम से और खांसी से बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको ऐसे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे ऐसे नुस्खे मैं आप तक पहुंचा पाऊं। थैंक यू। स्टे हेल्दी। नमस्कार।